वेलकम बैक। नाउ वी आर सेलिब्रेटिंग आवर 75th इंडिपेंडेंस डे। आप सभी को 75वें गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आइए अब अच्छी बातें करते हैं। फ्रेंड्स, हमारी लाइफ में दूसरों की बातों का कितना असर होता है, इसी पे देखते हैं। दो भाई एक दूसरे के साथ उनकी इतनी अच्छी बॉन्डिंग होती है कि मम्मी पापा को कभी पता ही नहीं चलता है कि हमारे बच्चे लड़ाई कब कर रहे हैं। बड़ा भाई छोटे भाई को किस तरीके से कन्विंस करना है, कैसे उसकी अच्छी केयर करनी है, ये सब कुछ बहुत अच्छे से जानता है। दोनों खेलते हैं, मस्ती करते हैं, पढ़ाई करते हैं और बहुत प्यार से रहते हैं। ये परिवार गांव में रहता है। मम्मी पापा को कहीं बाहर जाना था और वो अपने बड़े बेटे से कहते हैं, बेटा अपने छोटे भाई का ध्यान रखना, हम शाम तक घर आ जाएंगे। दोनों भाई, बड़ा भाई छोटे भाई से 6 साल बड़ा है और उसका नाम राहुल है, छोटे भाई का नाम मुकेश है। दोनों घर में ही खेल रहे होते हैं। घर में खेलते समय बड़े भाई राहुल को चोट लग जाती है। नीचे रखी हुई हंसिया उसके पैर में लग जाती है। घाव गहरा होता है और खून बहुत बह रहा होता है। छोटा भाई मुकेश जब ये सब कुछ देखता है तो वो बहुत परेशान होता है और उसको ये बात तो समझ में आ रही थी कि मुझे अपने भाई को तुरंत हॉस्पिटल ले जाना होगा, क्योंकि खून लगातार बहता जा रहा था। भाई को कैसे लेके जाए, वो खड़ा भी नहीं हो पा रहा है। छोटा भाई बड़े भाई को कैसे लेकर जाए ये सोच ही रहा होता है और अपने अंदर वो कहता है, अपने भाई को अपने पीठ पे उठा सकता हूँ। वो बिना एक सेकंड गवाए इस विश्वास के साथ कि मैं ले जा सकता हूँ, अपनी पीठ में अपने भाई को बांधता है और तुरंत हॉस्पिटल पहुँचता है। उसका भाई उससे बड़ा होता है, उसका वजन ज्यादा होता है, उसके बाद भी उसे ये पता नहीं चलता है मुकेश को कि वो अपने भाई को कैसे वहाँ पहुँचा देता है। हॉस्पिटल पहुँचने पर गाँव वाले भी इकट्ठा होने लगते हैं और पेरेंट्स आ जाते हैं। बच्चे का इलाज होता है, राहुल का इलाज होता है और वो बहुत अच्छे से ट्रीटमेंट मिलने की वजह से समय पर रिकवर होने के चांसेस उसके बहुत ज्यादा होते हैं। ये सब होता है और गांव वाले कहते हैं, मुकेश तुम कैसे अपने भाई को यहाँ लेके आए हो। मुकेश सारी बात बता है कि कैसे वो खेल रहे होते हैं और किस तरह से वो उसे अपनी पीठ पे बैठाता है और लेके आता है। गांव वाले कहते हैं, वो तो तुमसे बड़ा है, उसका वजन भी ज्यादा है, कैसे तुम उसे अपनी पीठ पे लेकर आए। 2-3 गांव वाले एक साथ बोलते हैं, कैसे लेके आए बेटा तुम उसे यहाँ पर। अभी पीछे से एक बुजुर्ग आदमी आगे आते हैं। क्या बात हो गई, सब लोग उन्हें ये बात बताते हैं। तो बुजुर्ग आदमी कहते हैं, हाँ उसने किया, ये वो सही कह रहा है, क्योंकि उस जगह पर उसे ये कहने वाला कोई नहीं था कि तुम ये नहीं कर सकते। कोई निगेटिव थॉट ना मिलने की वजह से उसकी पॉजिटिव थॉट्स उसे ये काम करने के लिए बहुत इंस्पिरेशन देते रहे और उसने ये काम कर लिया। फ्रेंड्स, ऐसी बहुत सी सिचुएशंस लाइफ में आती हैं जब दूसरों की बातें हम पर इतना असर करती हैं कि हम करने वाले काम को भी छोड़ देते हैं। इसलिए हमें दूसरों की बातों से अपने ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं आने देना है। लोग तो कुछ ना कुछ कहेंगे ही, आप वही करिए जो सही है। डियर फेमिलियर वुमेन, आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। फेमिलियर वुमेन सेल्फ डिपेंडेंट बने। नमस्कार।